गर्मी सी तो आ गई है शरीर के अंदर, है ना। 28 मई 2025 और शाम का 6:30 बजे का वक्त है। पूरे 7 हो गई है और हल्की हल्की बारिश पहाड़ पे आ रही है, जिससे देखो सड़क भीगी भीगी सी दिख रही है। हल्के हल्के से हम भी भीग गए हैं। माहौल बड़ा ठंडा हो गया है, हवाएं खूब तेज चल रही है। अभी पहाड़ के साइड आके तो दिख नहीं रही है, अदरवाइज ऊपर के देखो पहाड़ पेड़ कितने हिल रहे हैं। तो ये बारिश का माहौल नौ तपा की गर्मी में, लेकिन दिन भर तेज़ गर्मी थी, उस हिसाब से बारिश बहुत नॉर्मल है। और ये प्यारा हसीन रास्ता।